सीन लग रहा है गाइस। आगे देखो क्या ही मस्त लग रहा है। अभी इस साइड में हो जाएंगे एंड उधर बाहर में चढ़ाएंगे उधर और आप लोग में हाथ बना लेते हैं। चढ़ जा भाई तेरी। हम आ गए हैं पहाड़ में एकदम ऊपर। इधर से आप लोग को भी दिखाते हैं। ये तो गाइस सही सीन लग रहा है। एक बार देखो और बताओ कैसा लग रहा है इसको। ओ भाई बच गए हम तो। एक बारी बाइक को खड़ा करके दिखाते हैं हम लोगों को। हम अभी इस साइड से आए हैं। वीडियो देखो गाइस, उसके बाद बताना कैसा लगा आपको। देखो गाइस कैसा लग रहा है इसको। देखो गाइस सनसेट का कैसा लग रहा है। एक बार देखो फिर बताओ कैसे लगा आप लोगों को। यहाँ का नज़ारा लड़कों का और